सर मैंने पूछना था कि क्या ब्रिटानिल सिरप हर तरह की खांसी में इस्तेमाल किया जा सकता है? नहीं जवाद, जो ब्रिटानिल सिरप है ये हर तरह की कफ़ में इस्तेमाल नहीं किया जाता। अक्सर लोग यही गलती करते हैं कि जो ड्राई कफ़ होती है, खुश्क खांसी होती है या नज़ला ज़ुकाम में सिरप ब्रिटानिल को इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। इसका जो सही इस्तेमाल है कि जब बच्चे की छाती ज़्यादा ख़राब हो, उसमें से सीटी की आवाज़ आ रही हो, जैसे ब्रोंकोस्पैज़्म होता है या दमे का मसला होता है, उसमें हम सिरप ब्रिटानिल को इस्तेमाल करते हैं और ये उस सूरत में ज़्यादा इफ़ेक्टिवली काम करता है। तो सर क्या इसके गलत इस्तेमाल से कोई साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं? जी, जी, बिल्कुल जवाद, जब आप इसका गलत इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये एक ब्रोंकोडायलेटर होता है और इसकी वजह से इसमें टर्बुटालीन होता है बेसिकली, जो इसकी वजह से दिल की धड़कन तेज़ हो सकती है, बच्चे को कँपकँपी हो सकती है और बच्चा ज़्यादा इरिटेट हो सकता है। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। थैंक यू।